हेलो यूट्यूब, क्या हाल है आप सबका। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे मैंने अपने पल्सर 135 एलएस को मॉडिफाई किया है और बिना एग्जॉस्ट पाइप को चेंज किया और एयर फिल्टर को निकाले हुए उसकी आवाज़ को चेंज किया है। तो आपको दिखाता हूँ, लेट्स चेक दिस आउट। फ्रेंड्स, लेते हैं हम पहले मेरी बाइक का 360 व्यू। फ्रेंड्स, चलो देखते हैं कि मेरी बाइक का 360 व्यू कैसा है। तो पहले मैंने अपने बाइक का जो है ना हैंडल पे ये मिरर अप्लाई किया है, जो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे कैसे अप्लाई किया है। ये आपको ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, बस 700-800 रुपये में मिल सकते हैं ऑनलाइन अमेज़ोन से, आप इसको मंगवा सकते हैं। तो सेकेंडली मैंने इस पर एक सेंटर लॉकिंग सिस्टम भी अप्लाई किया है। ये देखिए, इसका रिमोट देखिए। वैसे ये बोलने का भी सिस्टम है इसमें, जो वॉइस कंट्रोल वगैरह होता है। तो पहले मैंने इस पर कोई चेंजेस नहीं किया है, जो भी इसका होता है कंपनी के द्वारा वही इसका है इंजन में। तो अब आपको दिखाता हूँ कि इसकी एक्चुअल वॉइस कैसी है। ये थी इसकी एक्चुअल वॉइस। तो अब मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ कि हम इसकी बाइक की आवाज़ को कैसे स्पोर्टी बाइक जैसी ड्यूक जैसी आवाज़ को इसकी बना सकते हैं। सो लेट्स चेक दिस आउट, हम वो कैसे करते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ कि हम कैसे अपनी बाइक की वॉइस को जो है चेंज कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं। पहले हम इसका जो बैक सीट है उसको निकालेंगे। आप देख सकते हैं कि मैं ये कैसे कर रहा हूँ। पहले हम इसको सीट को निकालेंगे, सीट को रखते हैं साइड पे। दूसरा जो यहाँ पे एक नट होता है ना, हम उसको खोलेंगे, जो मैंने पहले से ही लूज करके रखा हुआ था। तो इसके बाद हम इस सीट को भी निकाल देंगे। देखिए, जो मैंने सेंटर लॉकिंग की किया हुआ है, सेंटर लॉकिंग का सिस्टम वो भी आपको दिख रहा है, बहुत वायर्स वगैरह होंगी। तो हमको इसके बाद हमारे जो बाइक में होता है ये एक एयर फिल्टर पाइप, ये जो पाइप होता है ना, अगर इसको हम निकाल देंगे तो आप देखेंगे कि हमारे बाइक की आवाज़ जो है कैसी हो जाती है। ये कुछ ज़्यादा नहीं होता है, बस इसको थोड़ा सा ज़ोर लगा के निकालना पड़ता है। ये नॉर्मली निकल जाता है ऐसे ही बिना किसी मुश्किल के। तो अब मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये निकला मेरा पाइप, जी लीजिए। बस इतना ही काम था, हमें ये बस पाइप निकालना था, जो हमने निकाल दिया। हम इसके सीट को फिर लगा देते हैं। इसका जो नट होता है हम वो नट को कस देते हैं। बैक सीट को भी लगा देते हैं। हम उसको भी लगा देते हैं। सो दोस्तों बस इतना ही काम था इस बाइक का। और देखिए, हम देखते हैं कि इसकी आवाज़ जो है इसमें कोई चेंज आया है या नहीं। चलो दोस्तों, अगर आपको कोई चेंज इसमें अभी भी ना लग रहा हो तो मैं आपको एक राइड लेके दिखाता हूँ, शायद उसमें आपको पता लग जाए। ओके, तो दोस्तों आपको पता लग ही गया होगा कि मेरी बाइक में जो चेंजेस किए थे उसमें कैसी है मेरी बाइक की आवाज़ लगती है।
तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।